हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही अच्छा एक उपाय जो कि आपको सारी सर्दी जुकाम या कोरोना के कफ से भी आपको छुटकारा दिलवाएगा। और ये आयुर्वेदिक उपाय है। जैसे कि आप मेरे बेटे की खांसी सुन ही रहे होंगे, उसको कफ हो गया और उसकी वजह से मुझे भी इन्फेक्शन हो गया है। तो मुझे ज़्यादातर ये जो दवाइयाँ होती है वो सूट नहीं होती है, मतलब चक्कर आते या हाई पावर की वो दवाइयाँ होती है तो उससे बहुत सारे मुझे प्रॉब्लम्स होने शुरू हो जाते। तो मेरे पास उसके लिए मेरे एक आयुर्वेदिक डॉक्टर ने मुझे ये बताया था, और कोविड के चक्कर में भी हम लोगों ने उन डॉक्टर का बहुत दिमाग खाया था कि कैसे इससे बचे, और अगर हमें सर्दी ज़ुकाम या कफ़ हो गया तो कैसे उससे हमें छुटकारा पाना है। स्पेशली कफ़ के लिए ये है। तो आपको मैं बताती हूँ कि आपको इससे कैसे छुटकारा मिलेगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में है ये शीतोफलादी चूर्ण की ये एक बॉटल। तो ये चूर्ण है इस बॉटल में, ये बैद्यनाथ कंपनी का है, बैद्यनाथ कंपनी का है शीतोफलादी चूर्ण। और हमें लेना है हनी, कोई भी हनी चलेगा, मेरे पास ये डाबर का है। तो और इसके साथ एक और चीज़ है, वो मैं अभी लेके आती हूँ। ये उसके साथ है लक्ष्मी विलास रस नारदीय। आपको दिख रहा है या नहीं? एक मिनट। सो या लक्ष्मी विलास रस नारदीय, ये भी बैद्यनाथ का है। जब भी आप लेंगे तो लक्ष्मी विलास रस और उसके नीचे नारदीय लिखा हुआ होना चाहिए। ये जायफल और जावित्री का एक टैबलेट होता है जो कफ एंड कोल्ड में बहुत ही आपको हेल्प करता है। इसको आपको पानी के साथ नहीं लेना है, आपको ये थोड़ी देर मुंह में रख के, हम लोग जैसे कैंडी चूसते हैं ना, वैसे आपको चूस के इसको ख़त्म करना है। आपको डायरेक्टली नहीं लेना है पानी के साथ, ओके? तो चूस के ही इसको ख़त्म करना है। तो मैं आपको बताती हूँ कि ये जो मैंने पहला उपाय बताया था चूर्ण वाला, मतलब दोनों उपाय आप एक साथ कर सकते हो। पहले आपको चूर्ण ले लेना है और फिर एक सेकेंड, ओके, मैं साथ साथ में खाना भी बना रही हूँ, सॉरी फॉर दैट, ओके। तो हमें चूर्ण लेने का कैसा प्रोसीजर है वो मैं आपको भी बता देती हूँ। तो हमें क्या करना है, बहुत आप देख सकते हो मैंने बहुत बॉटल खाली कर दी है। जब भी हमें ज़रूरत होती है तब हम लोग इसी का उपयोग करते हैं। तो हम लोगों को ज़्यादा नहीं लेना है। और हाँ, ये उपाय सिर्फ बड़े लोगों के लिए है, बच्चों के लिए नहीं है। तो बच्चों को आप मतलब अगर देंगे भी तो थोड़ा सा देना, एकदम थोड़ा सा, मतलब एक ही उंगली उनको चटाना है, ठीक है? तो बच्चों के लिए ये नहीं है, लेकिन आप दे सकते हो अगर आप मतलब चाहे। बहुत ही ज़्यादा उनको अगर प्रॉब्लम हो रही है, बिकॉज इससे क्या होता है ना कि हमारे जो कफ होते हैं वो बाहर निकलते हैं। तो ये ना आँखों से भी, जब हम लोग सोते हैं तो आँखों से भी बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं गंदगी निकलती है, कानों से भी मैल निकलता है, और नाक से और गले से। और हमें सोते टाइम पे खांसी की उबाल आती है इस चूर्ण की वजह से। तो छोटे बच्चों को क्या होता है कि अगर हमने उनको दिया, ज़्यादा अगर दिया, तो जब उबाल आता है ना खांसी का, तो वो उठ के वो कफ निकालने जा नहीं सकते, जैसे हम लोग मतलब निकालते हैं वो करके वैसे वो बच्चे नहीं निकाल सकते। तो उनको गले में वो खराश या कफ से सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। तो छोटे बच्चों को आप एक आधा जो उंगली होती है वो चटा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं दे सकते, ठीक है? तो ये ध्यान में रखना। और जो बच्चे 5 साल से या 6 साल से बड़े हैं उनको आप दे सकते थोड़ा ज़्यादा, लेकिन छोटे बच्चों को नहीं देना है क्योंकि वो नहीं निकाल सकते। मेरे बच्चे के साथ हमने ट्राई किया था, फिर डॉक्टर ने बोला कि उनको निकालने नहीं आता है कफ, इसीलिए वो उनको नहीं दे सकते ये। तो ये चूर्ण है, हमें इतना ही लेना है। आप देख सकते हैं मैंने कितना कम क्वांटिटी लिया है। एक जन के लिए ये भी बहुत ही ज़्यादा है, एक्चुअली ये गर्म होता है तो हमें ज़्यादा नहीं लेना है। 1 टीस्पून आप ले, छोटा जो स्पून होता है ना वो ले सकते हैं आप। अभी ये देख के आप क्वांटिटी समझ जाइए, ज़्यादा तो नहीं है। एक कटोरी में आपको ये लेना है, ओके। ये लेने के बाद आपको इसमें आपको मिलाना है हनी, बिकॉज़ ये जो चूर्ण होता है ये थोड़ा क्या बोलते हैं उसको,
गर्म होता है, तो इसलिए हमें इसको हनी के साथ ही लेना है। मतलब तीखा होता है, थोड़ा गर्म नहीं, तीखा होता है। तो हनी भी ज़्यादा नहीं लेना है, उसका पेस्ट बन जाए इतना ही, जैसे इतना ले लिया, ठीक है। सेम क्वांटिटी में ले लिया मैंने अभी, हनी भी सेम और चूर्ण भी सेम क्वांटिटी में। ओके, तो आपको क्या करना है कि इसको मिलाना है इसके साथ में, चूर्ण के साथ में आपको इसको मिला लेना है अच्छे से, ऐसे मिला के ऐसे मिला के आपको ऐसे आपको उंगली में लेके या चम्मच से भी आप खा सकते हैं। तो ये आपको चाट लेना है, ठीक है। और इससे 2 दिन में, बस 2 दिन में आपका कफ या सब कुछ जो भी के शरीर में जो गंदगी फंसी हुई है वो सब निकल जाएगी 2 दिन में। अब देखना, आप खुद ही कमेंट करोगे आके कि ये कैसा उपाय है, इससे तो हमारे सारे छिद्रों में से गंदगी जो है वो निकल रही है, जोक्स अपार्ट। लेकिन सच में ये बहुत ही अच्छा काम करता है और आयुर्वेदिक है, तो लेने में आप घबराना मत बिल्कुल भी, आयुर्वेदिक है। और आप ट्राई करके ज़रूर देखिए कि आपको ये कैसा लगा, और मुझे बिल्कुल बिल्कुल प्लीज़ बताने आना कि आपको इसका असर हुआ या नहीं। बिकॉज हम लोग तो यूज़ कर ही रहे हैं, आपने जैसे देख लिया मैंने कितनी बॉटल खाली कर दी है। और ये मिलता किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर में आपको ये मिल जाएगा। इसका प्राइस है 145 रुपये, ठीक है। तो इसका प्राइस है 145 रुपये, और इसका प्राइस है ये जो दवाई जो मैंने बताई थी विलास, लक्ष्मी विलास रस, इसकी प्राइस है 140 रुपये, ठीक है। और इसकी है 145 रुपये। अभी ये अक्टूबर 22 में एक्सपायर हो जाएगा, तो अभी तो सितंबर चल रहा है। और बाकी हनी तो आपको पता ही है, शायद आप कौन सा भी ले सकते हो, आपके पास अगर ओरिजिनल है तो बड़ी अच्छी बात है। ये लोग क्लेम तो करते हैं कि ये 100% ओरिजिनल है, कुछ भी इसमें मिलावट नहीं है, लेकिन क्या करें, अभी शहरों में तो अवेलेबल होता नहीं है, तो हम लोगों ने ले लिया जो मिला वो, ठीक है। और हाँ, ये जो टैबलेट्स हैं, ये जो आपको चूस के लेनी है, ये टैबलेट्स ऐसी दिखती है, ठीक है। और ये थोड़ी तीखी तीखी होती है, ज़्यादा भी तीखी नहीं होती है, लेकिन इसका टेस्ट थोड़ा तीखा होता है। तो आप अगर आपको ज़्यादा ही गले में खराश है, कुछ प्रॉब्लम है, तो आप ये ज़रूर लीजिए। चूर्ण पहले आपको लेना है, चाट के थोड़ा सा ही बनाना, ये गर्म होता है, और फिर एक टैबलेट आप चूस के ख़त्म कर सकते हैं। तो ऐसे आपको 2 दिन करना है, और फिर बाद में आप मुझे रिज़ल्ट बताने खुद आएंगे। तो आशा करती हूँ आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, ये जानकारी आपको बहुत काम में आएगी। और कोविड के कफ में भी ये बहुत काम में आया था। जिन जिन लोगों को हमने बताया था ये उपाय, उनको बहुत रिलीफ मिला था। तो आप प्लीज़ इसको ट्राई कीजिए, घबराइए मत। ये कोई मेडिकल वाली गोलियां नहीं है, ये आयुर्वेदिक है, तो इससे नुकसान कुछ नहीं होगा, हुआ तो फ़ायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिए, और प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये उपाय यूज़फुल लगा या नहीं। और आप जैसे मेरा आवाज़ सुन पा रहे हैं कि मेरा भी गला ख़राब हो गया बच्चे की वजह से, मुझे भी इन्फेक्शन हो गया, लेकिन अभी मैं ये ख़त्म करने वाली हूँ, और 2 दिन में मैं फिर से ठीक से हो जाऊँगी, ठीक है। तो चलिए, आज के लिए बस इतना ही। बाय बाय, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू, बाय बाय।